नाज़रीन, उर्दू कवरेज के साथ आपका होस्ट WS काज़मी हाज़िर है। आज हम एक ऐसे इशू पर अपने नाज़रीन को की तवज्जो दिलवाना चाहते हैं कि गर्मी का शदीद मौसम है। 47 टेम्परेचर, 48, 49 तक टेम्परेचर जा रहा है और अल्लाह ताला की मखलूक परिंदे जो हैं फ़ज़ा में उड़ रहे हैं और गर्मी की शिद्दत से, प्यास से वो काफ़ी परिंदे जो हैं वो मर भी रहे हैं। तो हम कुछ बच्चों के पास आए हैं जिन्होंने लान में जो है वो एक पार्ट रखा हुआ है। हम लोगों ने ये पार्ट इसलिए रखा हुआ है ताकि परिंदे आके यहाँ पानी पिए और परिंदे प्यासे ना रहें और परिंदे मर ना जाए। हाँ, परिंदे प्यासे ना रहें और परिंदे मर ना जाए नाज़रीन। इसके बाद दो बच्चे भी हमारे साथ हैं। उन्होंने यहाँ पे परिंदों के लिए कोई खुराक भी डाली है। हमने एक खुराक इसलिए डाली ताकि परिंदे यहाँ की खुराक देखें और पानी भी पी लें, अपनी प्यास भी बुझा सकें। हाँ नाज़रीन, खुराक इसलिए डाली है कि परिंदे जो हैं वो प्यास पानी की तलाश में यहाँ आएँ और उनको खुराक भी मिल जाए और वो पानी भी पिएँ। और इस शदीद गर्मी में जब उनको कहीं भी पानी ना मिले तो यहाँ से वो पानी पिएँ और खुराक खाएँ और प्यास की वजह से जो उनकी हालत है वो कुछ समझ सकें। गर्मी बहुत ज़्यादा है तो परिंदे मर जा रहे हैं गर्मी की वजह से, तो इसलिए हमने परिंदों के पानी की वजह से पानी रखा हुआ है ताकि परिंदे पानी पी सकें। हमें चाहिए कि हमें सबको पानी रखना चाहिए ताकि परिंदे पानी पी सकें और ताकि परिंदे प्यास से ना मरें। इसमें परिंदे पानी पी के जाते हैं। गर्मी बहुत ज़्यादा है। जब मैंने कहा था गर्मी में ज़्यादा गर्मी है इसमें भी कहा, मैंने कहा इसमें परिंदे ढूंढ के पीते हैं। जो परिंदों को लिए पानी रखता है उसको अल्लाह ताला जन्नत देती है। नाज़रीन, हमारे साथ नन्हे मुन्ने कुछ बच्चे और भी मौजूद हैं जिन्होंने अपनी छत पर परिंदों के पानी के लिए बर्तन रखा हुआ है। हाँ बेटा, आपने ये पानी का बर्तन क्यों रखा हुआ है? परिंदों को प्यास लगती है इसलिए। तो ये कितने टाइम आप पानी इसमें डालते हैं? एक टाइम या दो टाइम? रोजाना सुबह सुबह डालते हैं, शाम को भी डालते हैं। अंकल गर्मी बहुत है, परिंदों को प्यास लगती है ताकि पीने पानी। जी नाज़रीन, आज हमने आपको दिखाया कि 47, 48 टेम्परेचर में परिंदे किस तरह प्यास से बिलबुला रहे हैं और कुछ बच्चों ने एक तहरीक पैदा की है हम लोगों के लिए कि इन परिंदों को पानी अवेल किया जाए। इन परिंदों के लिए अपने घरों में, अपने लॉन्स में, अपने घरों की छतों में पानी रखा जाए। जिन परिंदों को ये नेचुरल मौके फराहम नहीं हैं, इन परिंदों के बारे में सोचिए और अपने घरों में, अपने घरों की छतों में, अपने लॉन्स में परिंदों के लिए बर्तन रखें, उसमें पानी डालें ताकि इस शदीद गर्मी में परिंदे आकर वहाँ से पानी पिएं और परिंदों की प्यास की वजह से मौत वाक़या ना हो। जी नाज़रीन, उर्दू कवरेज के साथ अपने मेज़बान WS काज़मी और डायरेक्टर प्रोग्राम फैसल सईद चौधरी एडवोकेट, कैमरामैन सैफुरमान सैफ के साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।